अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। आप लोगों की आफियत खैर ही मतलूब है। नाज़रीन, मैं आपका होस्ट समर गोंदल, फूड साइंटिस्ट एंड न्यूट्रिशनिस्ट। नाज़रीन, आज आपको दो ऐसे टोटके बताने हैं कि जितनी पुरानी से पुरानी भी अगर आपको खुश्क खांसी है या बच्चों में है तो वो ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये होती क्यों है। नाज़रीन, मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में वजह क्या होती है, वो ये वजह होती है कि ये वायरल इन्फेक्शन है। यानी किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से होता है, पहली बात। दूसरा क्या है कि धूल है, मिट्टी है, या जो मौसम तब्दील हो रहा होता है उस वजह से, या जब गंदम कटती है या चावल कटते हैं तो जो थ्रेशर लगाते हैं तो उस टाइम बारीक बारीक आपने देखा होगा हवा में रेशे से उड़ते हैं। उससे क्या होता है कि उसकी वजह से भी आपको ये खुश्क खांसी शुरू हो जाती है। तो नाज़रीन, अब इसका हल क्या है? नाज़रीन, दो हल आपको बताऊंगा, दोनों बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। ज़्यादा आपका वक्त नहीं ज़ाया करूंगा, आसान आसान बताता हूँ। वो क्या है? जो पहला मेथड है जो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, वो ये क्या है कि आपने 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लेना है। अगर आपको खुश्क अदरक मिल जाती है, जिसे सुंड कहते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। अदरक में नाज़रीन दो चीज़ें होती हैं, एक जिंजरोल है, दूसरा जिंजरोन है। ये जो दोनों कंपाउंड हैं, इनकी क्या कैपेसिटी है नाज़रीन? इसकी दो फ़ायदे हैं। पहला इसका ये फ़ायदा है कि नाज़रीन ये एंटी बैक्टीरियल भी है, ठीक है, यानी कि बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। एंटी वायरल है, ख़ास तौर पे वायरस के जो रेप्लिकेशन का प्रोसेस है, जिसमें 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8 हो रहे होते हैं, ये उससे रोकता है। और दूसरा क्या करता है कि जो वायरस की कैपेसिटी है किसी खुलिये के अंदर घुसने की, ये नाज़रीन उससे भी रोक लेता है। इसके साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी है, यानी कि जो सोजिश वगैरह हो जाती है, या गला सूज रहा है या नाक सूज रहा है, तो उसको भी क्या करेगा? उससे रोकेगा। तो आपने क्या करना है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लेना है, आधी चम्मच आपने सौंफ ले लेनी है। उसके अंदर क्या है नाज़रीन? सौंफ के अंदर होता है ट्रांस एनीथोल। ये दोनों जो कंपाउंड है ये भी एंटी वायरल है। तो आपने क्या करना है कि हमने क्या आपको बताया, आपके 1 इंच अदरक का टुकड़ा, आधी चम्मच आपने सौंफ ले लेनी है, 2 कप पानी में डाल लेना। अब इसे आपने बॉयल कर लेना है। जब नाज़रीन ये 1 कप रह जाएगा, उस वक्त आपने क्या करना है कि इसके अंदर 1 चम्मच शहद की मिक्स करना है। पहले नहीं, ये बाद में हम करेंगे। 1 चम्मच में शहद मिक्स करेंगे और आपने दिन में कम से कम 2 से 3 दफा आपने क्या करना है कि इसे चाय की तरह आपने सिप सिप करके पी लेना है। क्यों नाज़रीन? अच्छा, एक ना मैं आपको एक और बताता हूँ कि साइंटिफिक कुछ रिसर्चेस ये कहती हैं कि जो शहद है, सिर्फ शहद, वो भी ये कहते हैं कि जो कफ सिरप है उनसे कम इफेक्टिव नहीं होता। लेकिन ये आप दो चीजें इसमें मिक्स करेंगे तो इसकी एफिकेसी, एफिशिएंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। और नाज़रीन, अगर आप डायबिटिक हैं, अगर आप शुगर पेशेंट हैं, तो फिर ये जो चाय है ये आपने नहीं पीनी। अच्छा नाज़रीन, दूसरा क्या तरीका है? दूसरा तरीका ये है कि नाज़रीन, अगर आपके पास सेब मौजूद है तो फिर आपने क्या करना है कि 2 सेबों के आपने सिर्फ छिलके ले लेने हैं। 2 कप पानी लेना है, उसके अंदर आपने डाल देना है, उसे बॉयल करते रहना है। जब वो 1 कप रह जाता है तो फिर आपने क्या करना है कि उसे भी सिप सिप करके आपने पी लेना है। क्यों? इसके अंदर नाज़रीन एक होता है क्वर्सेटिन। ये एक इसके अंदर कंपाउंड मौजूद होता है जो कि फ्लेवोनाइड है। इसकी क्या है? ये एंटी वायरल है, पहली बात। एंटी बैक्टीरियल भी है, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। अच्छा, इसके नाज़रीन क्या है? मिसाल के तौर पर अगर आपको खांसी है, साथ आप देख रहे हैं कि नाक आपका सुर्ख हो रहा है, या होंठ सूज रहे हैं, या आंखों से पानी आ रहा है, तो ये उसके लिए बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि ये हिस्टामीन की प्रोडक्शन को भी स्टेबलाइज करता है। तो उससे क्या होगा कि ना सिर्फ आपकी खांसी रुक जाएगी, अगर आपको साथ कोई एलर्जी के सिम्टम्स आ रहे हैं, यानी कि आंखों से पानी आ रहा है, नाक से पानी आ रहा है, या होंठ या चेहरा सुर्ख हो रहा है, तो क्या होगा? वो भी इससे ज्यादा रुक जाएगा। तो नाज़रीन, ये जो दो तरीके कार हैं, जितनी पुरानी से पुरानी खांसी होगी इसके लिए आपको नहायत फायदा हासिल होने वाला है। तो नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आपके लिए फायदेमंद रहा होगा। किसी किस्म का कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपने हुसैन गोंदल को इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।